ناظرین محبت امن ہے اور امن کا پیغام پاکستان، یہ نعرہ لگایا جا رہا ہے آج پورے پاکستان میں، اور پاکستانی پوری دنیا کو امن کا پیغام دینے کے لیے اس طرح کی ریلیاں نکال رہے ہیں۔ پاک فورس کے ساتھ، ایئر فورس کے ساتھ، پاک فوج کے ساتھ، نیوی فوج کے ساتھ، تمام تر پاکستان کی مسلح افواج کے ساتھ آج اظہار یکجہتی کے لیے اور ان کے اوپر فخر ہے یہ پیغام دینے کے لیے یہ ریلیاں نکالی جا رہی ہیں۔ اس ریلی کا انعقاد کیا ہے عوامی رکشہ یونین نے، بڑی تعداد میں عوامی رکشہ یونین کے یہاں پہ ورکرز کارکنان موجود ہیں، جبکہ عوامی رکشہ یونین کے صدر مجید غوری صاحب بھی اس ریلی میں موجود ہیں اور ریلی کی قیادت کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے مجید غوری صاحب، پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ جب بھی پاکستان میں کچھ ہو یا آپ کی اپنے حق کے لیے بات آپ نے کرنی ہو، اپنی آواز بلند کرنی ہو، آپ نمبرز بڑے زیادہ لے آتے ہیں، یعنی کہ لوگ بہت زیادہ لے آتے ہیں، تو اب تو پاکستان کا معاملہ ہے، امن کا پیغام دینے کا معاملہ ہے، اتنے لوگ امن کے لیے نکل آئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کے توسط سے کہنا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ پوری دنیا میں پاکستان کو عزت ملی ہے، اور یہ جو آپ نے کہا رہے ہیں ہم لوگ آئے ہیں، یہ تو ہمارے اس علاقے کے لوگ ہیں۔ ہاں جی، ہماری مین قیادت ساتھ ہے، باقی اس علاقے کے لوگ ہیں۔ یہ جب ہم پورے لاہور کو کال دیں گے تو انڈیا تک آواز جائے گی کہ پاکستان کے اندر کوئی یونین ہے جو پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ اور سن لیں، ہمارے پاس ہندوستان پر حملہ کرنے کے لیے فوج سے بم لینے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے رکشوں میں ایل پی جی سلنڈر لگے ہوئے ہیں۔ مجید صاحب، یہ کیا بات کی آپ نے، یہ کیا بات کر دی آپ نے؟ دیکھیں، یہ دیکھیں، میں نے مذاق نہیں کیا، ہم پرامن لوگ ہیں، پاکستان پرامن ملک ہے، ہماری فوج نے ثابت کیا ہے۔ ہم نے ابھی تو سرپرائز دینا ہے، یہ جو دو طیارے گرائے ہیں یہ دفاع کیا ہے۔ گزارش یہ ہے کہ پاکستان کی آرمی پوری دنیا کی مانی ہوئی بہادر فوج ہے، اور وہ جاگ رہی ہے، پاکستان کی قوم سوئی ہوئی ہے۔ ہم رات کو سوتے ہیں سکون سے، فوج کی وجہ سے، ایئر فورس کی وجہ سے، نیوی کی وجہ سے۔ اور یہ جو میں نے بات کی ہے نا کہ ہمارے رکشوں میں بم آلریڈی موجود ہیں، یہ ایمانداری سے کی ہے۔ اگر انڈیا نے حملہ کرنے کی کوشش کی اور انڈیا کے ٹینکوں کو، اس کی فوج کو روکنے کی کوشش کی، تو ہمیں فوج سے بم لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا، جو آپ نے بات کی سخت لہجے میں، لیکن بات وہی کی ہے جو نرم لہجے میں پاکستان کی پرائم منسٹر عمران خان نے کہی۔ انہوں نے نرم لہجے میں کہا کہ ہم امن چاہتے ہیں، لیکن اگر پاکستان کی جانب کوئی میلی آنکھ سے دیکھے گا تو ریٹیلیٹ کرنا آتا ہے۔ آپ نے وہی بات کی لیکن سخت لہجے میں کر دی۔ دیکھا نہیں، میری بات سنیں، یہ تو عمران خان صاحب ہیں، ہماری فوج ہے، ان سے نرم لہجے میں بات کر رہی ہے۔ ہمارے اندر کسی نے گھس کے نہیں دیکھا کہ پاکستان کی قوم میں غصہ کتنا ہے، اب پائلٹ چھوڑنے کا غصہ کتنا ہوگا۔ مگر پھر بھی ہم کہتے ہیں ہمارے پرائم منسٹر نے اعلان کیا ہے، امن کے لیے کیا ہے، تو ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو اگر مودی سرکار یہ سمجھے، آپ کا یہ پیغام ہے کہ پائلٹ چھوڑنا نہیں ٹھیک تھا، لیکن اگر امن کے لیے یہ سٹیپ لیا گیا ہے تو آپ اس کو انڈورس کرتے ہیں؟ بین الاقوامی قوانین کا احترام کرتے ہوئے، جنیوا معاہدے کا احترام کرتے ہوئے، ہم نے چھوڑنا تو تھا ہی، اگر پہلے چھوڑ دیا ہے تو ہم عمران خان کی اس بات کو سپورٹ کر رہے ہیں، ہم فوج کی اس بات کو سپورٹ کریں گے۔ اور اگر مودی سرکار یہ سمجھے، واہ ویلا کر رہے ہیں ان کی صحافت، واہ ویلا کر رہے ہیں ان کے چینل، او پاکستان گر گیا، پاکستان او ایسی، تانوں 100 جوتیاں بھی ماریاں نے، تانوں 100 گنڈے بھی کھوائے نے، ہم نے 100 جوتے بھی مارے انڈیا کو، 100 گنڈے بھی کھلائے انڈیا کو۔ اور اگر آپ نے پاکستان کی سرحدوں کے اوپر آ کر میلی آنکھ سے پاکستان کو دیکھنے کی کوشش کی، تو پاکستان کا بچہ پاکستان کا فوجی بن جائے گا۔ ندیم گوئی صاحب، آپ کا بہت تجربہ ہے، اور پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس نے 15 سال دہشت گردی سے خود جنگ لڑی ہے،
अंदरूनी मामलात जो हैं वो इस तरह से थे कि हमारे शहर लाहौर में भी बहुत ज़्यादा बम धमाके हुए जिसमें बहुत सारा जानी माली नुकसान हुआ। अपने तजुर्बात और याददाश्तें ज़रा शेयर कर लीजिए कि वो कौम जिसने खुद दहशतगर्दी का सामना किया हो, दिन रात बम धमाके देखे हो, वो अमन का पैगाम कैसे देती है। और अपना तजुर्बा भी शेयर करिए कि किस तरह से आपने लाहौर शहर में बम धमाके खुद देखे, लाशें उठाई और देखा कि किस तरह से जख्मी जो है वो तड़पते हैं अस्पताल जा। गुजारिश ये है कि हमने लाहौर में भी धमाके देखे, पंजाब में भी देखे, पूरे पाकिस्तान में भी देखे, और पाकिस्तान खुद दहशतगर्दी का शिकार रहा है और पूरी दुनिया दहशतगर्दी के खिलाफ हमारी काविशों को मानती है, हमारी कुर्बानियों को मानती है। हमने पाकिस्तान में दहशतगर्दी के खिलाफ अपना माली नुकसान भी किया, अपना जानी नुकसान भी किया, कौम ने भी कुर्बानियाँ दी, फौज ने भी कुर्बानियाँ दी, और पाकिस्तान एक पूरा अमन मुल्क है इस वक्त। गुजारिश ये है कि जो मुल्क खुद दहशतगर्दी से लड़ता रहा हो उसको दूसरी बात, पाकिस्तान के अंदर सऊदी प्रिंस आया हुआ है, वो अरबों डॉलर लेके आया हुआ है, वो हमारे साथ मफामत याददाश्त साइन करने आया हुआ कारोबार के लिहाज से। मिनिस्टर ने भी कल यही पैगाम दिया। हमें क्या जरूरत है कश्मीर के अंदर आपके खिलाफ करने, कश्मीर मकबूजा कश्मीर, कश्मीरियों की हक खुद इरादियत की जंग है, वो अपनी आजादी की जंग लड़ रहे हैं, वो लड़े सो बिस्मिल्लाह लड़े, पाकिस्तान कश्मीरियों के साथ है, पाकिस्तान की आवाम कश्मीरियों के साथ है। अच्छा, जंग जो कैदी पकड़ लिए जाते हैं, पाकिस्तान के जो भी फौजी पकड़ लिए जाते हैं, अभी भी बहुत से फौजी ऐसे हैं, कर्नल रिटायर्ड हबीब की भी मैं बात कर रही हूँ, जो इंडिया की हिरासत में हैं, सलूक कैसा किया जाता है अगर तो हमारा कोई फौजी या कोई भी जो गलती से सरहद पार चला जाए उनके साथ, और हमने कैसा अभिनंदन के साथ कैसा सलूक किया, इसके ऊपर कैसे कहें, क्या कहेंगे आप? मदिया मेरी बात सुने, गुजारिश ये है कि इंडिया की जेलों में जो पाकिस्तानी कैद हैं उनके ऊपर जुल्म और तशद्दुद किया जाता है, जो गलती से बॉर्डर क्रॉस कर जाए या इनके पास जो जंगी कैदी हों। गुजारिश ये है कि जो आपने कहा कर्नल हबीब साहब, वो नेपाल से इन्होंने उठाए हुए हैं, ठीक है जी, पाकिस्तान की गवर्नमेंट को चाहिए कि उसको बैन अल-अक़वामी अदालत में लेकर जाए और अपने उस कर्नल को वापस भी लेकर आए। मगर हम फिर भी इसके बावजूद भी कहते हैं अमन अमन अमन, पाकिस्तान अमन, पाकिस्तान का परचम अमन की जमानत देता है, पाकिस्तान की फौज अमन की बात करती है, मगर हमारे अमन को कमजोरी ना समझे। हम आपके साथ जंग लड़ने के लिए तैयार हैं, हम आपके ऊपर हमला नहीं करेंगे, अगर आप हमला करेंगे तो भरपूर जवाबी कार्रवाई करेंगे। पाकिस्तान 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 नेवी। अब जब पाकिस्तान ने अमन का पैगाम दिया है और फौजी 3 बजे छोड़ दिया गया, अब तुर्की ने भी पाकिस्तान का साथ दिया, बहुत सारे ममालिक ने पैगाम भेजे, हत्ता के भारतीय सहाफियों ने भी ट्वीट की इमरान खान के हक में, आज आई हुई है, आपने ये देखा होगा अमन का पैगाम, उसमें आपने भी भरपूर किरदार अदा किया है, पाकिस्तानी कौम ने भी भरपूर किरदार अदा किया है, क्योंकि रिएक्ट करना कि हम नहीं मानते, हम नहीं देना चाहते, ये भी कर सकते थे, ऑप्शन थी शहरियों के पास, लेकिन शहरियों ने ऐसा नहीं किया, जो इमरान खान साहब ने कह दिया शहरियों ने उनको मान लिया। अब ये बताइए कि जो अमन का पैगाम हम दे रहे हैं, आप क्या समझते हैं बैन अल-अक़वामी दुनिया अब पाकिस्तान के साथ खड़ी होगी? खड़ी होगी नहीं है, खड़ी होगी नहीं, ये सुन ले, बैन अल-अक़वामी दुनिया पाकिस्तान के साथ खड़ी हो चुकी है, सुन ले, बैन अल-अक़वामी दुनिया पाकिस्तान के साथ खड़ी नहीं होगी, पाकिस्तान के साथ खड़ी हो चुकी है, पाकिस्तान के मौकफ के साथ खड़ी हो चुकी है। इंडिया के अंदर खुद शोर पड़ गया हुआ है कि मोदी सरकार ने ये ज्यादती की है, अपने फौजियों को मरवाया, अपने तैयारी पाकिस्तान के अंदर बैठकर दरअंदाजी की है, पूरी दुनिया में मोदी बेनकाब हुआ है, हिंदुस्तान बेनकाब हुआ है, और हमारा मौकफ, हमारे बकाया ममालक भी हमारे सफीर बन गए हुए हैं, वो हमारे हक की बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान के ऊपर हमला भी हुआ है, उन्होंने अपना दफा किया, मगर पाकिस्तान जंग नहीं चाहता, अमन के तहत उसके पायलट को रिहा किया। मैं आपकी यूनियन से अमन का पैगाम लेना चाहूंगी जिसके लिए यहाँ पे मौजूद हैं, एक एक करके तमाम लोगों से हम बात करेंगे, अमन के लिए क्या कहना चाहेंगे, अमन क्या है, और दहशतगर्दी जिससे हमने 15 साल लड़ा है, आपने लड़ा है, हमारे कोई ही शायद ऐसा घर हो जहाँ पे जान ना गई हो, इसके लिए आप क्या कहेंगे? सबसे पहले बात तो ये है जी, हमारा जो इस्लाम मजहब है ना वो अमन का पैगाम देता है, लेकिन जो
गैर मजहब लोग हमारे पे मसलत होने की कोशिश करे। हमारा मजहब हमें इजाजत देता है अपना तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए, हमारा मजहब हमें तहफ़्फ़ुज़ देता है, हम अमन के लिए हाजिर हैं। हमारे वज़ीर आज़म साहब जो फैसला करेंगे हमें मंजूर है, लेकिन अगर हिंदुस्तान ने ज़रा भी सोचा हमारे पे हमला करने के लिए, खुदा गवाह हमारे बच्चे भी कुर्बान हो जाए, हम डरने वाले नहीं हैं। हम इंडिया को मुंह तोड़ जवाब देंगे और हमारा हर बच्चा मुजाहिद है। हमारा हर बच्चा और भी लोगों से आइए, ये लिबर्टी मार्केट है और ये देख रहे हैं कि यहाँ पे रैली निकली हुई है, अम रैली है और अम का पैगाम देने के लिए ये रैली निकली है। और भी लोगों से चले हम बात कर लेते हैं। अच्छा, नारे बहुत सारे लगा रहे हैं आप, अम के लिए भी कुछ कहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। पाक आर्मी की तरफ से हम शुक्रगुजार हैं कि इन्होंने हम लोगों का साथ दिया और इन्हें लिखे हम अमन का पैगाम लेके आए। हमारी तरफ से बगैर मोदी साहब से ये गुजारिश है कि बात करने के बाद ये है कि भी हम की तरफ किसी दुश्मन ने भी आग उठा कर देखा तो इंशाल्लाह हम पीछे नहीं हटने वाले। हमारे में इतना जज्बा और इतनी हिम्मत है कि हमारे में गोल साहब चेयरमैन ने यह सवाल किया है कि हम खुद बम भी हैं और हमारे रक्षों में भी बम पड़े हुए हैं। अच्छा, जो अम का पैगाम देते हैं क्या वो बुज़दिल होते हैं? जी, अमन का पैगाम देने वाले बुज़दिल नहीं होते, वो पुरअमन होते हैं और हम लोग इंडिया को बताना चाहते हैं कि हम लोग पुरअमन हैं और हमारा दीन इस्लाम हमें इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता कि हम लोग खुद ये लड़ाई झगड़ा करें। हम इस्लाम में लड़ाई झगड़ा मना किया गया है। अगर हमारे ऊपर इन्होंने कोई जंग मुसलत की या कोई इस तरह का हमला किया तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पाकिस्तान आर्मी, नेवी और फौज हमारी भरपूर जवाब देने के लिए तैयार है और हम लोग अपनी फौज के शाना बशाना खड़े हुए हैं और अपनी फौज के साथ जिस तरह का भी कोई वक्त आएगा हम अपनी फौज के साथ है। पाकिस्तान का बच्चा पाक आर्मी के साथ है और अगर हम तो अमन चाहते हैं, हम लड़ना नहीं चाहते। अगर इंडिया ने दोबारा ऐसी हरकत की तो फिर उसको मुंह तोड़ जवाब। क्या अमन का पैगाम देने वाले बुज़दिल होते हैं? जी इंशाल्लाह, इनको ये गलत फहमी है कि हम बुज़दिल हैं। हम बुज़दिल नहीं है। इंशाल्लाह जब ये दोबारा ऐसी हरकत करेंगे ना तो इनको भरपूर तरीके से जवाब दिया जाए और डरने मरने के लिए हम 24 घंटे तैयार हैं। ये क्या हमारे 10 साल का बच्चा भी बाहर निकलने को तैयार है इनके खिलाफ, जब कुछ ऐसी हरकत करेंगे तो इंशाल्लाह ताला को पूरा जवाब साथ देंगे। आप कैसे साथ देंगे? हम जिस तरह बॉर्डर पे पहुंच जाएंगे अपनी कोशिश पूरी करेंगे, जो करेंगे इंशाल्लाह फौज के साथ खड़े हो जाएंगे, फौज को अपना। अच्छा, यहाँ पे भी कुछ लोग हैं, इनसे भी हम पूछ लेते हैं, अम का पैगाम देने वाले क्या बुज़दिल होते हैं? नहीं जी, बुज़दिल नहीं होते, हम अमन पसंद लोग हैं। हमारे लीडर, हमारे वज़ीर आज़म ने जो इनसे बात कही है हमने वो तस्लीम कर ली है। हमारी फौज पाक फ़ज़ाइया, एयरफोर्स, नेवी की फौज, मतलब तमाम फौज ने जो करी, हम अपनी फौज के साथ शाना बशाना खड़े हैं। आपके भरपूर नारों में आपसे इजाज़त चाहेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। नाज़रीन, ये थी पाकिस्तान अवामी रक्षा यूनियन की रैली और इन्होंने अम के पैगाम के लिए यहाँ पे रैली निकाली है। इनकी मुलाकात और इनका जो पैगाम था आप तक पहुँचाया है। इस सेगमेंट से हम लोग आपसे इजाज़त चाहेंगे, छोटी सी ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद हम आपको दिखाएंगे कि लाहौर शहर में आज और मज़ीद क्या एक्टिविटीज़ और मज़ीद क्या रैलियाँ निकली हैं और वो क्या पैगाम दे रही हैं, ये भी आपको दिखाएंगे। एक मरतबा फिर मोहब्बत अमन है और अमन का पैगाम पाकिस्तान। एक ब्रेक के बाद मिलते हैं, हमारे साथ रहिए है।